क्या आप जानते हैं दुनिया की सबसे महंगी लकड़ी कौन सी है? ये लकड़ी इतनी महंगी है कि जिसके सामने लाल चंदन जैसी लकड़ी भी कुछ नहीं है। तो आखिर ये लकड़ी कौन सी है और ये किस काम में आती है? चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, अब तक आपने सबसे महंगी लकड़ी के नाम पर सिर्फ लाल चंदन जैसी लकड़ियों का ही नाम सुना होगा, जिसकी खेती भारत में पूरी तरह से लीगल है। फिर भी बहुत कम लोग ही लाल चंदन की खेती करते हैं, क्योंकि इसके एक पेड़ को पूरी तरह से तैयार होने में कम से कम 20 से 25 साल का समय लगता है, जिसके बाद जाकर ही 1 किलो चंदन के लकड़ी का लगभग 4 से 5 हजार रुपए मिल पाते हैं। लेकिन वही अफ्रीका में पाई जाने वाली अफ्रीकन ब्लैकवुड अब तक की दुनिया की सबसे महंगी लकड़ी मानी जाती है, जिसके 1 किलो की कीमत लगभग 8 से 9 लाख रुपए तक होती है, क्योंकि इसके एक पेड़ को पूरी तरह से तैयार होने में करीब 60 साल का समय लगता है, जिसका ज्यादातर उपयोग उच्च गुणवत्ता के संगीत वाद्य यंत्र और प्रीमियम फर्नीचर बनाने में किया जाता है, जिससे इसकी लगातार कटाई से इसकी संख्या घटती जा रही है।